हे फैमिली, राधे राधे। कैसे हो आप? स्वस्थ रहो, मस्त रहो और व्यस्त रहो। दोस्तों, आज टोबू ने पहना है अपने रेड कलर का स्वेटर। तो बताना फ्रेंड्स, कैसा लग रहा है? बहुत ही प्यारा लग रहा है मुझे तो ये फंकी स्टाइल का जो स्वेटर है, और ये बहुत प्यारा लग रहा है और मस्ती कर रहा है। क्योंकि ना फ्रेंड्स, इसे कफ़ की थोड़ी प्रॉब्लम हो रही है, तो सही टाइम पे शर्मा जी इसके स्वेटर ले आए। और स्वेटर भी बहुत प्यारे हैं, मोटे मोटे से स्वेटर हैं। और ये मस्ती करा और मैं आ गई थी किचन में, क्योंकि रात के डिनर की पहले से तैयारी। और फ्रेंड्स, सच में मैं ना ये हरी वेजिटेबल देख देख के भी पक गई हूँ और बना बना के पक गई हूँ। यहाँ मैंने धो के रख दिया था। शाम के डिनर के लिए मैं तैयारी पहले ही कर लेती हूँ। और देखो, खेल के मैं बाहर आई, मैं रूम पे तो देखा तो ये सो गया था। तो मैंने इसे ब्लैंकेट से ना अच्छे से ढक दिया था कि ताकि सही रहेगा। थोड़ी कफ प्रॉब्लम हो रही है, क्योंकि मुझे ना अभी किचन में आके इसके लिए बनानी है एक होम रेमेडी, जो मेडिसिन है। तो यहाँ पे मैंने एक अदरक का टुकड़ा ले लिया था, थोड़ा बड़ा सा, और इसको वॉश करके ना चाकू से पहले छीन लिया था। इसको मैं अच्छे से, बहुत अच्छे से कूटूंगी। और जो दूसरी चीज़ मैं इसे मिलाऊंगी, हनी। और ना फ्रेंड्स, ये रेमेडी मैं अपने लिए भी यूज़ करती हूँ हमेशा, कप के लिए। और मैंने कितने अच्छे से इसको पीस लिया है। और बस एक ना चुन्नी की जो एक सहायता से मैंने इसमें इसका रस निकाल लिया था। इतनी छोटी सी कटोरी, इतना बहुत है। और इसमें बस मैं ये हनी मिलाऊंगी। और फ्रेंड्स, ये ना बहुत ही अच्छा काम करता है, बहुत ही अच्छी मेडिसिन है ये। क्योंकि मैं खुद यूज़ करती हूँ ना, तो मैं घर की जो मेन जो देसी चीज़ है ना, मैं उनसे ज़्यादा यूज़ करती हूँ मेडिसिन के लिए। और अब मैं ना अच्छे से इसको फिंगर से अच्छे से मिला लूँगी, क्योंकि ना नहीं तो शायद नीचे रह जाता है, वो मिल नहीं पाता। और देखो, इसको पता चल गया था कि मेरे लिए मेडिसिन आ गई है। और ये ना बहुत नहीं पी रहा है, 2-3 दिन से मैं इसको यूज़ कर रही हूँ ना, तो भागता है। बहुत मुश्किल से फ्रेंड्स इसे पिलाना पड़ रहा है, लेकिन ये बहुत अच्छा काम करता है, इसलिए मैं इसको ज़बरदस्ती पिला रही हूँ। और देखो कितना बड़ी मुश्किल से पी रहा है ये। ऑब्वियस सी बात है, जिंजर है तो। और दिन में बना ली थी मैंने काली मसूर की दाल और चावल, क्योंकि ना चावल बच्चे दिन में कहते हैं। और शर्मा जी आ गए थे। हाँ, क्या चाहिए तेरे को? नहीं खाना है? नहीं खानी टोबी को? छोटा छोटा पीसेस कट करेगा ये, नहीं तो इसको डाइजेस्ट थोड़ी सी प्रॉब्लम लग रही है। आज उल्टी करी? वोमिट करी थी इसने, हाँ सुबह ना, सुबह करी थी। उसके बाद करी है? आराम से खा, आराम से खा। बैठ जा, बैठ जा, बैठ भाई, जा। मैंने इसको शहद और उसका वो दिया था ना दिन में, उसके बाद नहीं आराम है इसे। शहद और अदरक का है ना, तो भी छोटा छोटा कट करना तो खाने पे। आराम से, आराम से, आराम से। तेरा ही है, तेरा ही है, तेरा ही है, किसी का नहीं है। और आ गई थी किचन में डिनर की तैयारी करने। यहाँ पे मैंने सब कुछ तैयार कर लिया था। बस फ्रेंड्स, आप देखते रहना कि मैं फटाफट से बनाती हूँ साग।
दोस्तों हो गया था मेरा डिनर तैयार, साग, रायता और चपाती। और हर दूसरे दिन ना मुझे साग बनाना पड़ रहा है। पता नहीं कौन से जन्म का बदला शर्मा जी मेरे से ले रहे हैं। ऊपर से ना मैंने 2-2 चम्मच घी डाल दिया था। बहुत टेस्टी लगता है घी डाल के, क्योंकि आज बटर नहीं था मेरे पास। और मिलेंगे नेक्स्ट व्लॉग में फ्रेंड्स। राधे राधे।